हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है मेरे चैनल पे। और चलिए आज हम बात करते हैं, मेरे पास HF डिलक्स की बाइक आई हुई है और इसके अंदर जो प्रॉब्लम है वो सेल्फ का प्रॉब्लम है, वो हम आपको बताते हैं। जैसे कि हम सेल्फ को मारेंगे तो देखिएगा किस तरीके से ये साउंड करती है, यानी काफ़ी ज़्यादा ये साउंड कर रही है। तो इस साउंड को कैसे कंट्रोल करेंगे, कोई भी मतलब पार्ट्स इसमें नहीं डालना है, सिर्फ इसको रिपेयर करेंगे और साउंड कंप्लीट हो जाएगा। फिर से मैं आपको एक बार साउंड सुनाता हूँ। यानी कि जब हम स्टार्ट करते हैं उस टाइम भी कौन से साउंड करती है और जब बंद करते हैं तब भी साउंड करती है। तो चलिए हम इसको सबसे पहले खोल लेते हैं। तो एक बार पहले और स्टार्ट करके आपको दिखाते हैं। तो चलिए हम फटाफट सेल्फ खोलते हैं और आपको दिखाते हैं क्या प्रॉब्लम है इसमें। तो प्रॉपर तरीके से मैंने इसको बाहर निकाल दिया। तो आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर जो है काफ़ी ज़्यादा सूखा हुआ है, जहाँ पर मैंने ग्रीस डाल रखा था पहले। तो अभी हम इसको पहले सफाई करेंगे, उसके बाद यहाँ पर ग्रीस डालेंगे। तो आपको क्या करना है, इसको निकालना नहीं है, ठीक है। इसको बिल्कुल जैसे था वैसे ही रहने के लिए देना है और आपको सिर्फ यहाँ पर ग्रीस लगाना है, ठीक है। यहाँ पर लगाना है। तो हम लगा कर आपको दिखाते हैं ग्रीस कितना सा ग्रीस लेना है बस। और यहाँ पर आपको इस तरीके से डाल देना चारों साइड से, ठीक है। और इसका जो है चुंबक, उसके अंदर हम ग्रीस डालेंगे। तो हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर आप देख रहे होंगे जो बुश रहता है, यहाँ पर ग्रीस डाल देना है उंगली से इस तरीके से। इसी तरीके से आपको ग्रीस को डाल देना है सिर्फ, और कुछ नहीं करना। तो चलिए अब हम इसको लगा देते हैं ना। सलमान एक में फॉर्म भरे गया, प्रशासन देने के ना बोलो साफ करवा दूँ। मांगा चाहिए भरवे के ना भरिए ना रे। आवाज़ जो हमारा बिल्कुल प्रॉपर तरीके से कंप्लीट हो गया। अब देख पाए कि ज़्यादा मैंने कुछ भी नहीं किया, सिर्फ ग्रीस का इस्तेमाल किया और आवाज़ बिल्कुल कंट्रोल हो गया, यानी काफ़ी अच्छा हो गया। तो चलिए हम एक बार फिर से आपको स्टार्ट करके दिखाते हैं। बिल्कुल नॉर्मल आवाज़ हो गया। स्टार्ट करने वक्त भी अब आवाज़ नहीं करती है और बंद करने के वक्त भी नहीं करती है। ये मैंने बंद कर दिया, कोई साउंड नहीं। अब फिर हम स्टार्ट करके आपको दिखाते हैं। बिल्कुल कंप्लीट हो गया, कोई तरह का दिक्कत नहीं है। अगर आपको इस तरह का प्रॉब्लम आता है तो इसी तरीके से सॉल्व करें। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, जब तक के लिए थैंक्स, बाय बाय। भरिए ना रे। साउंड करती है, यानी काफ़ी